नमस्कार दोस्तों, आप सभी का वारकुशो के स्कूल बैग सीरीज़ के इस एपिसोड में स्वागत है। नेशनल रेल म्यूज़ियम की नींव भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति श्री वी गिरी के द्वारा 7 अक्टूबर 1971 को रखी गई थी। यह भारत का पहला ट्रांसपोर्ट म्यूज़ियम था और इसको रेल ट्रांसपोर्ट म्यूज़ियम के नाम से जाना जाता था। इस म्यूज़ियम को 1977 में भारत के तत्कालीन रेल मंत्री श्री कमलापति त्रिपाठी के द्वारा जनता के लिए खोल दिया गया था। नेशनल रेल म्यूज़ियम का नाम 1995 में रेल ट्रांसपोर्ट म्यूज़ियम से बदलकर नेशनल रेल म्यूज़ियम रख दिया गया था। यहाँ हर साल लगभग 5 लाख लोग आते हैं और यह म्यूज़ियम उन्हें यह दिखाता है कि कैसे भारतीय रेल के एक निवेश ने भारत को विकसित और एकजुट कर दिया। तो आइए चल के इस म्यूज़ियम को एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं कि हमें इसमें क्या सीखने को मिलता है। म्यूज़ियम और आइए चल के देखते हैं कि इसके अंदर हम क्या सीखते हैं।
और ऑर्थोपेडिक डेक नामक एक विशाल संरचना इंजीनियरिंग उपलब्धियों में से एक है। यह विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल है।
ज़माने के स्टीम लोकोमोटिव्स, इनमें सबसे पहले कोयले को जलाया जाता था। जब यहाँ पर आग बनती थी तो उसकी वजह से यहाँ पर पानी बॉयल होता था और पानी बॉयल होने की वजह से यहाँ पर भाप बनती थी और इस भाप के प्रेशर में आकर ये व्हील्स के ऊपर प्रेशर आता था और ये रोटेट करते थे। और ये है भारत की शान, वंदे भारत ट्रेन।